Hello students, myself M.M. Baldodia, Senior Botany Faculty, CLC Seeker. Today we are going to discuss the paper of ecology. The first question is, consider the following: macromolecules, cells, tissue, organ, organism, population, communities and biomes. So here, the hierarchy of biological organization, the organism, population, communities and biomes or biosphere are the four major aspects of the biological organization. Aapse pucha gaya hai, all the levels of complexity of biological organization, but functional existence of ecosystem exists after. So the functional existence will occur after the establishment of a community, a biotic community, because no one can survive alone. So we can go for the answer community. Biotic community will be the correct answer. Next, please. Small standing crop. The standing crop is exactly refer the biomass. The small standing crop of phytoplankton support the large number of zooplanktons. Large standing crop. Exactly, जो aquatic ecosystem है उसमें आप कह सकते हैं phytoplanktons का biomass कम होता है. Phytoplanktons ही अपने आप में एक अकेले ऐसे producer है nature में जो अपने से बड़े size के organism को sustain करवा सकते हैं. Definitely the pyramid of the biomass will be the inverted. Next, please. If we take only a few individuals at any trophic level into account, we conclude that अगर किसी एक trophic level पे हम कुछ एक individuals ही ले रहे हैं और सिर्फ एक trophic level की बात की जा रही है, only a few individuals at any trophic level, किसी trophic level पे कुछ एक individuals अगर आप लेते हैं तो obvious है आपको किसी एक ही ट्रॉफिक लेवल को डिस्कस करना है. ऑल पिरामिड्स आर अपराइट, हम कंक्लूड नहीं कर पाएंगे. ऑल पिरामिड्स ऑफ बायोमास अपराइट, पिरामिड्स ऑफ नंबर बायोमास एंड एनर्जी में इन्वर्टेड, ऑल आर नॉट पॉसिबल. सो वी कैन नॉट कंक्लूड एनी जनरल एस्पेक्ट, नो जनरलाइजेशन वी कैन मेक. सो द करेक्ट आंसर विल बी द फोर. नेक्स्ट प्लीज. ए स्टेबल कम्युनिटी इज कैन नॉट कैरेक्टराइज बाय, स्टेबल कम्युनिटी को कैरेक्टराइज किससे नहीं किया जा सकता. देखिए, स्टेबल कम्युनिटी के कैरेक्टरिस्टिक फीचर है ऑल स्टेबल प्रोडक्टिविटी उसमें होनी चाहिए. यहां लिखा है लीस्ट वेरिएबल प्रोडक्टिविटी ईयर टू ईयर, करेक्ट रेफरेंस होगा. रेजिस्टेंस टू एलियन एंड इनवेजिव स्पीसीज, करेक्ट रेफरेंस होगा. नेचुरल और मैनमेड डिस्टर्बेंस जो है उनके लिए भी रेजिस्टेंस होना चाहिए, करेक्ट होगा. स्पीसीज रिचनेस विद हाईली वेरिएबल इकोसिस्टम, हाईली वेरिएबल इकोसिस्टम नहीं होंगे, लेस वेरिएबल होंगे, स्टेबल होंगे. सो द करेक्ट आंसर विल बी द फोर. नेक्स्ट प्लीज. IUCN classified the rare species of plants and animals, classification based on IUCN, International Union for the Conservation of Nature and Natural Resources, categorized the rare species. और ये जो classification है, it is based on the decline in population of species, biotic potential value, obvious है, biotic potential value is the reproductive aspect, abundance and quality of natural habitat, it may conclude. So more than one options will be correct. Correct answer will be the four. Next, please. Greater diversification of animals leads result in, the greater diversification of animals will lead least seasonal variations nahi hona chahiye, most responsive and adaptive behavior of species, we can conclude that stability of ecosystem alone, so akela sirf stability ki baat hum nahi kar sakte, variations in functioning of ecosystem, variations kam ho jayenge, less variable honge. So the correct answer will be the most responsive and adaptive behavior of the ecosystems. Next, please. Which one is most genetic diverse pair? So dekhiye, taxonomic hierarchy or taxonomic categories ke point of view se agar hum dekhen to plants and animals ek kingdom reference hame de rakha hai, aur uske baad agar hum dekhenge to aapko species se leke kingdom tak ke kuch aspects diye gaye. Obvious hai kingdom mein most diverse genetic composition hoga. So the correct answer will be the first. Next, please. Efficient cellular activities and broad geographical distribution may result in, efficient cellular activities hame de rakhi hain aur broad geographical distribution hame de rakha hai, to iska kya benefit ho sakta hai ya ye kiska result ho sakta hai. Exactly, agar koi living organism homeostatic regulator hai to efficient uski cellular activities hongi and definitely the geographical distribution will be broad. So the correct answer will be the first. Next, please. Exponential growth leads competition between individuals for limited resources. Exponential growth jo hoga, that lead the competition between individuals for limited resources. To iska result kya ho sakta hai? All individuals will die? No.
ऑल इंडिविजुअल्स विल सर्वाइव एंड रिप्रोड्यूस, ये पॉसिबल नहीं है, नहीं तो कॉम्पिटिशन का कोई एग्जिस्टेंस नहीं रह पाएगा यहाँ. फिटेस्ट इंडिविजुअल्स विल सर्वाइव एंड रिप्रोड्यूस, इट विल बी द करेक्ट आंसर बिकॉज द फिटेस्ट विल सर्वाइव एंड रिप्रोड्यूस मैक्सिमली. नेक्स्ट प्लीज. कंसिडर द फॉलोइंग इक्वेशन एंड चूज द बेस्ट एक्सप्लेनेशन. देयर द इक्वेशन इज dn अपॉन dt इज इक्वल्स टू rn k माइनस n अपॉन k. सो हेयर द k अपॉन k माइनस n अपॉन k, वी कैन कंक्लूड दैट k माइनस n अपॉन k रिप्रेजेंट द हाउ मच रिसोर्सेज आर स्टिल अवेलेबल टू द पॉपुलेशन. बायोटिक पॉपुलेशन इज प्रोबेबली टू हाई. बायोटिक पॉपुलेशन की रेट को हाई और लो ये रिप्रेजेंट नहीं करता है. इट विल अपियर एग्जैक्टली एज द एनवायरमेंटल रेजिस्टेंस. पॉपुलेशन साइज और डेंसिटी, ये एग्जैक्टली नंबर और डेंसिटी को इंडिकेट कर रहा है, ये भी नहीं होना चाहिए. इन्फ्लुएंसेज ऑफ एनवायरमेंटल वेरिएशंस इज नेग्लिजिबल. नेग्लिजिबल एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंस पॉसिबल नहीं है. सो द करेक्ट आंसर विल बी द फर्स्ट. नेक्स्ट प्लीज. व्हेन द पॉपुलेशन डेंसिटी रीच द कैरिंग कैपेसिटी प्लॉट एन इन रिलेशन टू टाइम टी. एन का टी के साथ यहां प्लॉट हमें पूछा गया है और हमें कहा गया है कि जो पॉपुलेशन डेंसिटी है, देन पॉपुलेशन डेंसिटी रीच टू द कैरिंग कैपेसिटी. सो द प्लॉट विल बी द सिग्मॉइड कर्व. नेक्स्ट प्लीज. कंसीडर द फॉलोइंग ग्राफ्स एंड चूज द करेक्ट ऑप्शन अबाउट रिजल्टिंग एस्पेक्ट ऑफ बोथ. सो कंडीशन हमारे पास है बिफोर एंड आफ्टर, एंड हियर द पॉपुलेशन साइज इज प्लॉट विद यूजिंग सीड्स, स्मॉल साइज सीड्स, मीडियम साइज एंड लार्ज साइज. तो देखिए स्पीसीज ए और बी के बीच यहाँ एक क्लियर ओवरलैपिंग हमें दिखाई दे रही है, बट आफ्टर यहाँ ओवरलैपिंग नहीं है. ये दोनों अपना प्रॉपर एग्जिस्टेंस मेंटेन किए हुए हैं. ये इंडिकेट ये कर रहा है कि इन दोनों स्पीसीज के बीच रिसोर्सेज की पार्टीशन हुआ है. रिसोर्सेज जो है उनको इन्होंने डिवाइड कर लिया है. सो द करेक्ट आंसर विल बी द रिसोर्सेज पार्टनिंग. थर्ड. नेक्स्ट प्लीज. बायोम द लार्जर जियोग्राफिकल रीजन आर मेनली करेक्टराइज ऑन द बेसिस ऑफ वेजिटेशनल पैटर्न. इट विल बी द करेक्ट आंसर. बायोम्स ऑलवेज करेक्टराइज ऑन द बेसिस ऑफ वेजिटेशन बिकॉज द प्लांट्स इज द लीडिंग एस्पेक्ट इन द एनवायरमेंट. नेक्स्ट प्लीज. ऑर्गेनिज्म इवॉल्व्ड अडेप्टेशंस टू ऑप्टिमाइज देयर सर्वाइवल एंड रिप्रोडक्शन. रिप्रोडक्शन को यहाँ इंडिकेट किया गया है. देन आपसे पूछा गया रिप्रोडक्टिव फिटनेस इज मेजर्ड इन टर्म ऑफ. ऑलवेज द रिप्रोडक्टिव फिटनेस इन इकोलॉजी is measured in the term of the biotic potential. Third will be the correct answer. Next please. The geographical distribution of a species to a large extent is determined by. geographical distribution किसी भी living organism का बड़े area में या large extent में कैसे हो सकता है. level of the thermal tolerance. definitely this will be the correct because the temperature is the most important or ecologically relevant aspect to the distribution of living organism. level of ecological importance. no. level of the response towards the biotic component. levels of the taxonomic position. so the correct answer will be the first. next please. herbs and shrubs growing in dense forest and adapted to. herbs and shrubs that are growing on dense forest at the bottom, they are adapted to the low light intensity to make their photosynthetic productivity. so the correct answer will be the low light intensity for photosynthesis. next please. Many organisms have evolved relatively constant internal environment that leads. Relatively constant internal environment अगर कहा है तो metabolic cellular efficiency बढ़ेगी, obvious है. Environmental tolerance बढ़ेगा, intolerance नहीं होना चाहिए. Fitness of species will increase also. So there will be the correct answer is the four. More than one options are correct. Next please. So the next question is 18. Match column first with column second. So in column first there is the some activities of the living organism with the example and their specifications. Escaping in time escaping nature jo hai wo estivation hum padhte hain. Estivation hota hai. Selaginella bryopteris capable hai, estivation kar sakta hai. Second one is the long distance migration. definitely long distance migration ke liye Siberian birds se zyada acha example nahi ho sakta. migratory birds hain ye. रेगुलेशन विद इन लिमिटेड रेंज. लिमिटेड रेंज में रेगुलेशन की अगर हम बात करें तो देखिए होम्योस्टेटिक रेफरेंस भी हम इसमें ले सकते हैं और इसके बाद आप ये कह सकते हैं एक इकोलॉजिकल एम्पलीट्यूड भी ये हो सकता है. तो हम इसको देख लेते हैं रेगुलेशन बर्ड्स और होम्योस्टेटिक कंडीशन में. बट फोर्थ हमारे पास दिया गया कॉन्स्टेंट मेंटेनेंस ऑफ इंटरनल एनवायरमेंट. डेफिनेटली द कॉन्स्टेंट मेंटेनेंस ऑफ इंटरनल एनवायरमेंट विल रिप्रेजेंट द होम्योस्टेटिक कंडीशन. देन अडेप्टिबिलिटी फॉर द यूज ऑफ मेटाबॉलिक वाटर और वाटर
यूज ऑफ वाटर, ये इंसेक्ट्स में कैपेबिलिटी है कि वो मेटाबॉलिक वाटर को यूज कर लेते हैं, दे डू नॉट रिले ऑन द एक्सटर्नल सोर्स ऑफ वाटर. सो अकॉर्डिंग टू दिस मैच द करेक्ट आंसर विल बी द फर्स्ट. नेक्स्ट प्लीज. विच वन इज वेरी इंपॉर्टेंट टू वेरी इंपॉर्टेंट पैरामीटर चूजन टू असेसिंग इंपैक्ट ऑफ द एबायोटिक एंड बायोटिक फैक्टर्स ऑन पॉपुलेशन ग्रोथ. किसी भी पॉपुलेशन की ग्रोथ पर जो बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स हैं उनका क्या इंपैक्ट आता है, या उसके इंपैक्ट को असेस करने के लिए हम सबसे बेटर वे क्या ले सकते हैं. देखिए, बायोटिक पोटेंशियल या नेचुरल इंक्रीज के थ्रू आप इसको डिस्कस कर सकते हैं. द बायोटिक पोटेंशियल विल बी द मोस्ट एप्रोप्राइट मेजर टू असेस द इंपैक्ट. सो द करेक्ट आंसर विल बी द फर्स्ट. नेक्स्ट प्लीज. डार्विनियन फिटनेस, द हाई आर वैल्यू अकॉर्डिंग टू द डार्विन, लिविंग ऑर्गेनिज्म optimize themselves to maximize their reproductive capability. So to maximize reproductive fitness हम कह सकते हैं, then to minimize the carrying capacity नहीं होगा, to maximize biomass and productivity नहीं होगा, to maximize nutritional supply the first will be the correct answer. Next please. Consider the following कुछ statements आपको दे रखे हैं. Western Ghats have a very high degree of the species richness and endemism. डेफिनेटली ये बायोस्फीयर रिजर्व है इंडिया के, लेकिन एंडेमिज्म यहाँ दे रखा है हमें, और स्पेसिफिकली एंडेमिज्म जो है वो प्रोटेक्टेड एरियाज के रेफरेंस में जाता है, जिसमें हॉटस्पॉट हम कंसिडर कर सकते हैं. फिर कह रहा है अदर प्रोटेक्टेड एरियाज आर स्मॉल देन द बायोस्फीयर रिजर्व. बायोस्फीयर रिजर्व से स्मॉल है प्रोटेक्टेड एरिया, तो ओबियस है बायोस्फीयर रिजर्व को डिस्कस नहीं कर रहा है. बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट हो सकता है. दीज प्रोटेक्टेड एरियाज आर कवर अबाउट 2.3%. सो अकॉर्डिंग टू द एनसीईआरटी इट इज लेस देन 2, बट the recent data is 2.3% that covered by the hot spot. So all above given statements are concerned with the biodiversity hot spot. The second will be the correct answer. Next please. Species area relationship described by Alexander von Humboldt. Alexander von Humboldt ने species area relationship जो describe किया, इसके according आप ये कह सकते हैं यहाँ species richness explored area बढ़ने के साथ साथ बढ़ती है. और अगर logarithm basis पे हम इसको लेते हैं तो आपको एक straight line मिलेगी. The level of biodiversity in explored area definitely हम इससे देख सकते हैं. Slope of line in desert biome less diverse or least diverse हैं, so we cannot go for it. Species evenness and species abundance both. Species abundance हम इससे देख सकते हैं, evenness को हम check इससे नहीं कर पाएंगे. And we cannot conclude the endangered species by this relationship. So the correct answer will be the first. Next please. Which of the following is not a pair of biodiversity hotspot? Himalaya and Andaman Nicobar Island, definitely it will be the hotspot. Western Ghat and Northeast region of the India, definitely it will be the hotspot. Sundarbans and Gangetic plains are not the hotspot area. So the correct answer will be the third. Next please. Choose in situ conservational site out of the given protected area. इन सीटू कंजर्वेशनल साइट हमें दी गई है, तो इन सीटू कंजर्वेशन आपको दिया गया है, आप जा सकते हैं ऑन साइट कंजर्वेशन के लिए. एंड देन बायोस्फीयर रिजर्व डेफिनेटली ऑन साइट कंजर्वेशन है, टाइगर रिजर्व ऑन साइट कंजर्वेशन होगा, पॉलन ग्रेन कलेक्शंस ऑफ साइट कंजर्वेशन होगा, नेशनल पार्क्स ऑन साइट कंजर्वेशन होगा, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आप कह सकते हैं ऑन साइट कंजर्वेशन होगा. एस्चुरीज आर द प्रोडक्टिव इकोसिस्टम्स, दे आर नॉट द कंजर्वेशनल साइट. सो वी कैन गो फॉर first, second and fifth one. The third will be the correct answer. Next please. Tree dwelling animals species are associated with tropical rainforest. Perfect answer hai. Tree dwelling organisms will exist in the tropical rainforest and they are pollinators also. Next please. Extinction over the taxa is not a random process. Which one is supporting reference of given statement? Extinction over taxa is not a random process, because the mortality is random, the extinction is not random. If we go for the red list categories, there is the critically endangered species, then endangered, then vulnerable to extinction, then data deficit. So we can go for the red list categories. Next please. Which one is the most nutritional diverse group? मोस्ट न्यूट्रिशनल डाइवर्स की बात जहां तक आती है तो आप सीधा बैक्टीरिया और मोनेरा पे जा सकते हैं. उसके बाद कह रहा है बट नॉट इवैल्यूएटेड इज द डेटा ऑफ बायोडाइवर्सिटी, डेफिनेटली द मोनेरा विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. ए डोमेस्टिक सीवेज मिक्स टू द रिवर वाटर. रिवर वाटर में डोमेस्टिक सीवेज अगर मिलाया है तो आप ये कह सकते हैं, डायरेक्शन जो अगर फ्लो का हम इस तरफ देखें,
और यहाँ डोमेस्टिक सीवेज आपने इनपुट किया है, ऑब्वियस है डिजॉल्व ऑक्सीजन के लेवल यहाँ कम हो जाएंगे। ये कह रहा है रेट ऑफ डिकम्पोजिशन विल बिकम फास्ट, रेट ऑफ डिकम्पोजिशन फास्ट होगी लेकिन ये कंडीशंस पे डिपेंड करता है हाउ मेनी डिकम्पोजर्स आर देयर। देन बीओडी ऑफ रिवर वाटर विल डिक्रीज, डेफिनेटली आप कह सकते हैं बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड वहां इंक्रीज होगी। लेवल्स ऑफ डीओ विल डिक्रीज इनिशियली, डिजॉल्व ऑक्सीजन के लेवल इनिशियली डिक्रीज होंगे, उसके बाद आप कह सकते हैं यहाँ वाटर का फ्लो है सो डिजॉल्व ऑक्सीजन के लेवल यहाँ बढ़ जाने चाहिए, सो थर्ड विल बी द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट प्लीज। मोस्ट ऑफ अल्ट्रावायलेट रेडिएशन एब्सॉर्ब्ड बाय यूवी कंपोजिशन इन एटमोस्फियर, नो इट विल बी द इनकरेक्ट रेफरेंस। स्ट्रेटोस्फेरिक लेयर आप कह सकते हैं डेफिनेटली, जिसमें मोस्ट ऑफ अल्ट्रावायलेट रेडिएशन स्ट्रेटोस्फेरिक लेयर में ही एब्जॉर्ब कर ली जाती है। यूवी बी एंड यूवी सी आर द मोस्ट हार्मफुल। नेक्स्ट प्लीज। द एक्सेसिव ग्रोथ ऑफ द प्रोड्यूसर्स इन वॉटर बॉडी अकर्स ड्यू टू एक्यूमुलेशन ऑफ डीडीटी, इट विल बी द टॉक्सिक एंड इट विल रिप्रेजेंट द बायोमैग्निफिकेशन। Then availability of nutrients, definitely the availability of nitrate and availability of phosphate will increase the growth. So the second will be the correct answer. Next please. Conformers are inactive in adverse conditions. Conformers adverse conditions mein inactive ho jate hain, suspension show karte hain. Kyun aisa wo kar sakte hain? Because they cannot maintain their homeostatic condition. Internal environment ko wo constant level pe maintain nahi kar sakte. So the correct answer will be the third. Next please. बॉडी कॉम्पनसेट लो ऑक्सीजन अवेलेबिलिटी एट हाई एल्टीट्यूड। हाई एल्टीट्यूड पे बॉडी ऑक्सीजन की लेस अवेलेबिलिटी को कॉम्पनसेट कर पाती है। इट इज द क्विक रेस्पॉन्स ऑफ द ह्यूमन बॉडी एंड बिकॉज ऑफ द होम्योस्टेटिक रेगुलेटिंग कंडीशंस ऑफ ह्यूमन, सो इट विल इंक्रीज द आरबीसी, डिक्रीज द बाइंडिंग एफिनिटी ऑफ हीमोग्लोबिन, करेक्ट रेफरेंस होगा। इंक्रीजिंग बाइंडिंग एफिनिटी ऑफ हीमोग्लोबिन नहीं होगा, इंक्रीजिंग ब्रीदिंग रेट डेफिनेटली होगा, डिक्रीजिंग ब्रीदिंग रेट नहीं होगा। सो वी कैन गो फॉर द फर्स्ट सेकेंड एंड फोर, फर्स्ट सेकेंड एंड फोर, फोर्थ विल बी द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट प्लीज। फाइंड आउट द करेक्ट ऑप्शन, और कहा गया है मैमल्स ऑफ द कोल्डर क्लाइमेटिक जोन और क्लाइमेट जनरली हैव द शॉर्टर ईयर्स एंड लिम्स टू मिनिमाइज द हीट लॉस, करेक्ट होगा। ऑल ऑर्गेनिज्म हैव बिहेवियरल अडेप्टेशन दैट अलाउ देम टू रेस्पॉन्ड क्विकली टू स्ट्रेसफुल सिचुएशन। देखिए इसमें दो गलत बातें हैं, सबके बिहेवियरल अडेप्टेशन क्विक रेस्पॉन्स उनको नहीं दे सकते, सो इट विल बी द इनकरेक्ट रेफरेंस। सम ऑर्गेनिज्म पॉजेस बिहेवियरल अडेप्टेशन विच अलाउ देम टू माइग्रेटरी टेम्परेरी टू लेस स्ट्रेसफुल कंडीशन, ये सही होगा। लिविंग ऑर्गेनिज्म मूव फ्रॉम द लेस हॉस्पिटेबल एरिया टू मोर हॉस्पिटेबल एरियाज ऑलवेज। इनवर्टिब्रेट्स एंड फिशेज लिव इन द ग्रेट डेप्थ इन द ओशियंस have biochemical adaptations to cope with the high pressure, definitely ये भी सही होगा। तो हमारे पास यहाँ correct references हैं first, third and fourth, first, third and fourth, the third will be the correct answer. Next please. Biochemical adaptations are seen in organisms living in the great depth of the oceans to face crushing pressure. तो जो crushing pressure में organism survive कर रहे हैं उसमें biochemical adaptation है, definitely it will be the physiological aspect। और उसके बाद दे रखा है एलन्स रूल एक्सप्लेन अबाउट द मैमल लिविंग इन द कोल्डर क्लाइमेटिक जोन, डेफिनेटली ये भी सही है। एल्टीट्यूड सिकनेस इज कॉज्ड बिकॉज ऑफ द बॉडी नॉट गेट और नॉट गेटिंग एनफ ऑक्सीजन ड्यू टू द लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर एट हाई एल्टीट्यूड, ये भी सही होगा। डेजर्ट लिजार्ड लैक बिहेवियरल मीन टू मैनेज, और डेजर्ट लिजार्ड में देखिए बिहेवियरल मीन ही होता है बास्क इन सन, सो इट विल बी द इनकरेक्ट। सो द फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड विल बी द करेक्ट रेफरेंसेज, द फर्स्ट विल बी द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट प्लीज। Adaptation may be. Adaptations are the morphological, behavioral, and physiological. So the more than one options are correct. 35 में fourth answer. Next please. The storage energy at consumer level. Consumer level पर अगर energy storage है तो आप ये कह सकते हैं ये secondary productivity को represent करेगा. Second will be the correct answer. Next please. Which biome is most rich in fauna and flora? फोना एंड फ्लोरा में मोस्ट डाइवर्स कौन हो सकता है, रिचेस्ट कौन सा होगा? ओबीएस है, जहां डाइवर्सिटी ज्यादा होगी वहीं ऐसा होगा। द टी आर एफ ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट विल बी द रिचेस्ट और मोस्ट डाइवर्स। नेक्स्ट प्लीज। विच ऑफ द फॉलोइंग इज द मेन फैक्टर ऑफ द वाटर पॉल्यूशन? वाटर पॉल्यूशन का मेन फैक्टर कौन सा हो सकता है? स्मॉग एयर पॉल्यूशन के लिए जाएगा, डिटर्जेंट हो सकते हैं वाटर पॉल्यूशन के लिए, बट द इंडस्ट्रियल वेस्ट विल बी द मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर टू कॉज द वाटर पॉल्यूशन। नेक्स्ट प्लीज। हाई डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन इन एन एरिया कैन रिजल्ट इन, किसी पर्टिकुलर एरिया में अगर किसी पॉपुलेशन की डेंसिटी ज्यादा है तो ऑब्वियस है इंट्रा स्पेसिफिक इंटरेक्शन
और इंटरा स्पेसिफिक कॉम्पिटिशन वहां बढ़ेंगे बिकॉज द रिक्वायरमेंट ऑफ रिसोर्सेज इज क्वाइट सिमिलर ऑफ दीज ऑल ऑर्गेनिज्म. सो द फर्स्ट विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिफरेंट स्पीसीज ऑक्यूपाइंग ए डिफरेंट लेवल. वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन को यहां एक्सप्लेन किया गया है और ये हम फॉरेस्ट एरिया में और फॉरेस्ट जोन में बहुत क्लियरली देख सकते हैं. इट विल कॉल्ड एज द स्ट्रेटिफिकेशन एंड इट इज ड्यू टू द इंपैक्ट ऑफ सोलर रेडिएशन और लाइट. सो द फर्स्ट सॉरी थर्ड विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट, विच वन इज नॉट ए क्राइटेरिया यूज फॉर द डिटर्मिनेटिंग हॉटस्पॉट्स. नंबर ऑफ एंडेमिक स्पीसीज डेफिनेटली क्राइटेरिया होगा. डिग्री ऑफ द हैबिटेट डिस्ट्रक्शन इट विल बी द मोस्ट एप्रोप्रिएट और द की क्राइटेरिया. द ट्रेडिशनल स्ट्रेटजी फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ बायोडाइवर्सिटी, ट्रेडिशनल स्ट्रेटजी इसमें नहीं अप्लाई की जाती. सो इट विल बी द इनकरेक्ट रेफरेंस. सो थर्ड विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. डीडीटी रेसिड्यूज आर रैपिडली पास थ्रू द फूड चेन कॉजिंग बायो मैग्निफिकेशन बिकॉज डीडीटी नॉन टॉक्सिक हम कंसिडर नहीं कर सकते. एक्वेटिक एनिमल्स के लिए डेफिनेटली ये टॉक्सिक होगा एंड द ऑर्गेनिज्म ऑफ हायर ट्रॉफिक लेवल विल अफेक्ट एडवर्सली मोर एंड मोर. वाटर सॉल्यूबल ये नहीं होता है, आप कह सकते हैं लिपिड सॉल्यूबल, फैट सॉल्यूबल फॉर्म ये होगा. सो थर्ड विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. सन इज द सोर्स ऑफ एनर्जी फॉर ऑल इकोसिस्टम्स ऑन अर्थ एक्सेप्ट. देखिए जो डीप सी हाइड्रोथर्मल वेंट्स हैं, मोर देन 500 मीटर्स का जो डेप्थ ओशियंस का है, वहां ऐसी ऑर्गेनिज्म है जो क्लिस्टियल सोर्स ऑफ एनर्जी के बारे में नहीं जानती हैं या फिर आप कह सकते हैं उनको आइडिया भी नहीं है कि ऐसा कोई सोर्स ऑफ एनर्जी होगा. सो द करेक्ट आंसर विल बी द फोर. नेक्स्ट प्लीज. विच वन कैन फिक्स सन्स रेडियंट एनर्जी. सोलर रेडिएशन एनर्जी को फिक्स करने की बात की जा रही है. फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी होगा टू मेक फूड फ्रॉम सिंपल इनऑर्गेनिक मटीरियल. तो देखिए ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया भी फोटोसिंथेटिक होता है, पर्पल सल्फर बैक्टीरिया भी फोटोसिंथेटिक होता है. कीमो ऑटोट्रॉप्स को आप इसमें काउंट नहीं कर पाएंगे. प्लांट्स डेफिनेटली ऐसा करते हैं. तो हमारे पास फर्स्ट सेकेंड और फोर्थ ऑप्शन जो है, फोर्थ स्टेटमेंट जो है ये करेक्ट होगा. फर्स्ट सेकेंड एंड फोर ओनली. द फोर्थ विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. मैच द कॉलम फर्स्ट एंड सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. तो हमें कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकंड का मैच यहां दे रखा है जिसमें कॉलम फर्स्ट में इकोसिस्टम्स आपको दिए हैं और कॉलम सेकंड में जो हर्बीवॉर्स हैं उन ऑर्गेनिज्म को दे रखा है. तो एक्वेटिक इकोसिस्टम में कौन हर्बीवॉर्स हो सकते हैं? ऑब्वियस है, आप यहां मॉलस्क्स पे जा सकते हैं. इंसेक्ट्स, बर्ड्स और मैमल्स की पॉसिबिलिटी कम है वहां. टेरेस्ट्रियल हैबिटेट या टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में देखें तो डेफिनेटली हम ये कह सकते हैं बर्ड्स, insects and mammals. So the second will be the correct reference. Next please. Identify A, B and C from following equation given below. और इसमें हमें दे रखा है, देखिए एक दे रखा है dead and waste material. तो हम ये कह सकते हैं it will be the detritus और इस detritus को decompose करने के लिए decomposers की presence होगी. So B definitely a decomposer होगा. और फिर कहा गया है ये डीकम्पोजिंग ऑर्गेनिज्म इनऑर्गेनिक मटेरियल को रिलीज करवा देते हैं. तो हमारे पास यहाँ देखिए ऑप्शन क्या है. एक डेड ऑर्गेनिक मटेरियल फर्स्ट रेफरेंस जो है तो वो एंजाइम सीक्रेट करने से ही डिग्रेड किया जा सकता है. सो एक्टिव एंजाइम्स, देन आप कह सकते हैं उसके बाद बी जो है वो यहाँ डीकम्पोजर्स को इंडिकेट कर रहा है. डीकम्पोजर्स डीकम्पोज करेंगे प्रोसेस को तो ये डेफिनेटली डिग्रेड हो जाएगा और इनऑर्गेनिक मटेरियल को या न्यूट्रिएंट्स को ला दिया जाएगा. तो एक्टिविटी डीकम्पोजिशन है, एंजाइम्स के सीक्रेशन से ऐसा हो सकता है और ये डीकम्पोजर्स ऐसा कर सकते हैं. सो द करेक्ट आंसर विल बी द सेकंड. नेक्स्ट प्लीज. नंबर ऑफ ट्रॉफिक लेवल्स इन द ग्रेजिंग फूड चेन इज रेस्ट्रिक्टेड टू बिकॉज. किसी भी एक फूड चेन में जनरली आप ये कह सकते हैं 3 से 4 ट्रॉफिक लेवल होते हैं, 3 to 4 ट्रॉफिक लेवल्स इन द जीएफसी और ग्रेजिंग फूड चेन. तो फूड चेन में जो ट्रॉफिक लेवल्स है उनको रेस्ट्रिक्ट करने का सिर्फ एक बेसिस है, एनर्जी जो है वो आप कहेंगे लोअर ट्रॉफिक लेवल टू हाई ट्रॉफिक लेवल ऑलवेज रिड्यूसिंग फॉर्म में जाती है. ओनली 10% ऑफ एनर्जी इज ट्रांसफर टू द ईच ट्रॉफिक लेवल. सो द फर्स्ट विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. हाउ मेनी फैक्टर्स गिवन बिलो इंक्रीज द रेट ऑफ डीकम्पोजिशन. डेट्रिटस इज रिच इन लिग्निन, डेफिनेटली डिक्रीज कर सकता है रेट को. डेट्रिटस रिच इन काइटिन, डिक्रीज कर देगा. डेट्रिटस रिच इन वाटर सॉल्यूबल कार्बोहाइड्रेट सब्सटेंसेस, डेफिनेटली इंक्रीज कर देगा. कोल्ड क्लाइमेटिक कंडीशंस डिक्रीज कर देंगी. मॉइस्ट एनवायरनमेंट इंक्रीज कर देगा. हाई ऑक्सीजन लेवल इंक्रीज कर देंगे. तो हम ये कह सकते हैं हाउ मेनी, देयर विल बी द 3 रेफरेंसेज दैट इंक्रीज द रेट ऑफ डीकम्पोजिशन. थर्ड विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. सेलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट
इनकरेक्ट स्टेटमेंट हमें सेलेक्ट करने हैं. फॉरेस्ट, ग्रासलैंड एंड डेजर्ट एंड ओशियन आर द टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम्स. तो डिफरेंट आ रहा है, टेरेस्ट्रियल ये तीनों होंगे, ओशियन नहीं होगा. फर्स्ट स्टेटमेंट इनकरेक्ट हुआ. पॉन्ड, लेक, वेटलैंड, रिवर एंड एस्चुरी आर द एक्वेटिक इकोसिस्टम, ये सही होना चाहिए. क्रॉप फील्ड एंड एक्वेरियम आर द मैनमेड इकोसिस्टम, ये भी सही है. कॉरल रीफ्स आर द मोस्ट प्रोडक्टिव एक्वेटिक इकोसिस्टम. इनकरेक्ट स्टेटमेंट हमें आइडेंटिफाई करना था, द फर्स्ट विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट आर इनकरेक्ट विद रेस्पेक्ट टू द पिरामिड, कौन सा स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है पिरामिड के रेफरेंस में. मोस्टली द बेस ऑफ द पिरामिड इज ब्रॉड एंड द नैरो टुवर्ड्स द अपेक्स. मोस्टली रेफरेंस यहां दिया है तो हम ये कह सकते हैं मोस्ट ऑफ द पिरामिड्स जो होंगे, दीज मोस्ट ऑफ द पिरामिड्स आर अपराइट. सो द फर्स्ट स्टेटमेंट विल बी द करेक्ट. द पिरामिड ऑफ बायोमास इन सी जनरली अपराइट, सी में अपराइट नहीं होता है बायोमास का पिरामिड, इन्वर्टेड होता है वहां. इन मॉस इकोसिस्टम मैक्सिमम पिरामिड्स आर अपराइट, ये भी आप कह सकते हैं सही है. द पिरामिड ऑफ एनर्जी इज ऑलवेज अपराइट, ये भी सही होगा. सो द सेकंड विल बी द इनकरेक्ट रेफरेंस, सेकंड आंसर होगा. नेक्स्ट प्लीज. सो द स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन इज 51. मेंटेनेंस ऑफ कॉन्स्टेंसी कुड बी इन टर्म ऑफ, कॉन्स्टेंसी मेंटेन करने की बात की जा रही है. ऑप्टिमम टेम्परेचर, ऑप्टिमम ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन, एम्बाइंट क्लाइमेटिक कंसंट्रेशन. देखिए एम्बाइंट जो है दिस विल बी द सराउंडिंग रेफरेंस, वी कैन नॉट मेंटेन इट एट कॉन्स्टेंट. सो द फर्स्ट एंड सेकंड में द आंसर मोर देन वन ऑप्शन आर करेक्ट. नेक्स्ट प्लीज. लिविंग ऑर्गेनिज्म कॉप विद एनवायरमेंटल कंडीशंस टू अचीव कंप्लीट होमियोस्टेसिस. देखिए कंप्लीट होमियोस्टेसिस यहां पूछा गया है तो ऑब्वियस है होमियोस्टेटिक रेगुलेटर हमें देखना पड़ेगा. फिजियोलॉजिकल रेगुलेशन के थ्रू ऐसा किया जा सकता है, बिहेवियरल रेगुलेशन के थ्रू होमियोस्टेटिक कंडीशंस को अप्रोच किया जा सकता है, बट कैन नॉट एस्टैब्लिश द कंप्लीट होमियोस्टेसिस. सो सेकंड विल बी द इनकरेक्ट रेफरेंस. आर्टिफिशियल मीन के थ्रू कंप्लीट नहीं किया जा सकता, समटाइम बिहेवियरल एंड समटाइम आर्टिफिशियल. सो द करेक्ट आंसर विल बी द फर्स्ट. नेक्स्ट प्लीज. Consider the following graph. Choose the incorrect description about curve A or B. कुछ स्टेटमेंट हमें दिए गए, कर्व दिया है A या B किसी एक के बारे में, हमें इनकरेक्ट रेफरेंस इसमें मिलेगा. तो देखिए A कैट जो मैं ये देख पा रहा हूँ इसको आप कह सकते हैं ये रेगुलेटर है, और जो डेजर्ट लिजार्ड है इसका जो कर्व है वो मुझे पार्शियल रेगुलेटर की तरह दिखाई दे रहा है. सो A रिप्रेजेंट ए होम्योस्टेटिक रेगुलेटर, करेक्ट होगा. A represent the thermoregulation because it's able to maintain internal temperature within a constant range, definitely it also will be the correct. B try to maintain homeostasis through behavioral mean, definitely this desert lizard is try to maintain the homeostasis through behavioral mean. Then if it is bask in the sun, maintain body temperature at constant and appear as the homeostatic. देखिए होम्योस्टेटिक ऑर्गेनिज्म की तरह ये अपीयर नहीं होती, होम्योस्टेटिक ये लैग करती है. सो द करेक्ट आंसर विल बी द फोर्थ. नेक्स्ट प्लीज. एल्टीट्यूड सिकनेस इन ह्यूमन, कुछ स्टेटमेंट्स दे रखे हैं और हमें यहां ऑप्ट करना है करेक्ट ऑप्शन विच इज कंसर्न विद द फिजियोलॉजिकल रेगुलेशन. ओके, तो एल्टीट्यूड सिकनेस डेफिनेटली होगा, इट इज द क्विक रेस्पॉन्डिंग बिहेवियर ऑफ द ह्यूमन. फिश थ्राइव इन द एंटार्क्टिक जोन, बायोकेमिकल अडेप्टेशन में काउंट होता है. बायोकेमिकल अडेप्टेशन इन सेल, डेफिनेटली ये भी होगा. डेजर्ट लिजार्ड जो है वो बिहेवियरल में आता है. शॉर्ट ईयर एंड लिम्स टू मेंटेन टू मिनिमाइज द हीट लॉस, ये फिजियोलॉजिकल रेगुलेशन में नहीं आएगा. द लेयर इज एक्ट एज द लेयर एक्ट एज द इंसुलेटर. सो द करेक्ट रेफरेंस इज द ए एंड सी. नेक्स्ट प्लीज. द टेम्पररी मूवमेंट ऑफ ऑर्गेनिज्म फ्रॉम लेस हॉस्पिटेबल एरिया टू मोर हॉस्पिटेबल एरिया is definitely the response. So there is the response to the abiotic factors, fixed adaptation, genetically fixed adaptation, adaptations may fixed genetically but not all. So incorrect ho jayega. Internal physiological regulation, आप कह सकते हैं इंटरनल फिजियोलॉजिकल रेगुलेशन की अगर कैपेबिलिटी होती तो लेस हॉस्पिटेबल से मोर हॉस्पिटेबल की तरफ मूव करने की जरूरत ऑर्गेनिज्म को नहीं पड़ती. मेंटेनेंस ऑफ द इंटरनल एनवायरनमेंट एंड कांस्टेंट थ्रू फिजियोलॉजिकल और आर्टिफिशियल मीन, आर्टिफिशियल मीन से नहीं किया जाता, फिजियोलॉजिकल मीन से अगर किया जाता तो डेफिनेटली आप कह सकते हैं मूवेबल कंडीशन नहीं होती. सो करेक्ट आंसर विल बी द फर्स्ट. नेक्स्ट प्लीज. कंसिडर द फॉलोइंग ग्राफ एंड चूज द करेक्ट स्टेटमेंट अबाउट इट. तो देखिए हमें एक तरफ दिया है dn अपॉन dt, चेंज दे रखा है हमें द चेंज इन द साइज ऑफ पॉपुलेशन ओवर द टाइम, और उसके बाद में एक पर्टिकुलर पॉइंट पर पॉपुलेशन के साइज चेंज को, ऑब्वियस है चेंज को मैक्सिमाइज करके हमें दिखाया गया है. देन पॉपुलेशन साइज जो इस टाइम मैक्सिमाइज है ये k बाय 2, मतलब जो यहाँ प्रोडक्टिविटी जो इसकी पर्टिकुलर स्पीसीज की है या पॉपुलेशन की है वो मैक्सिमाइज है जब ये हाफ रिसोर्सेज यूटिलाइज कर रही है. सो स्टेटमेंट्स इसके पढ़ लेते हैं.
ग्रोथ ऑफ ए पॉपुलेशन अकर्स मैक्सिमम व्हाइल हाफ ऑफ द रिसोर्सेज टू बी कंज्यूम्ड और रिमेन्स. क्लियर है, ये आधे रिसोर्सेज कंज्यूम हो गए और आधे आप ये कह सकते हैं अभी बचे हुए हैं. सो इट विल बी द करेक्ट रेफरेंस. देन दिया है साइज ऑफ पॉपुलेशन डिक्लाइन एंड इट अप्रोच द कैरिंग कैपेसिटी ऑफ द एनवायरमेंट. कैरिंग कैपेसिटी एनवायरमेंट की अप्रोच करने से ये नहीं हो रहा है. डिक्लाइन इसमें मैं जो देख पा रहा हूँ इसलिए आ रहा है बिकॉज यहाँ प्रोडक्टिविटी अगर बढ़ गई है तो इंट्रा स्पेसिफिक आप कह सकते हैं इंटरेक्शन जो है वो यहाँ लीड कर जाएगा, इसलिए डिक्लाइन में आ रहा है. द डिक्लाइनिंग कंडीशन ऑफ पॉपुलेशन इज ड्यू टू द रिड्यूस्ड बायोटिक पोटेंशियल. रिड्यूस नहीं हो रहा है बायोटिक पोटेंशियल. अगर रिड्यूस होता तो ये ऑब्वियस है ऊपर की तरफ जाता कर, और कह रहा है मोर देन वन ऑप्शन आर करेक्ट सो वी शुड गो फॉर द फर्स्ट ओनली. नेक्स्ट प्लीज. माइकोराइजल एसोसिएशन ऑफ रूट्स ऑफ हायर प्लांट्स एंड फंजाई इज अ सिम्बायोटिक एसोसिएशन बट नॉट कैटेगराइज अंडर. डेफिनेटली सिम्बायोटिक एसोसिएशन में हम म्यूचुअलिज्म और प्रोटोकॉपरेशन दोनों पढ़ते हैं, और यहाँ माइक्रोराइजल एसोसिएशन और हायर प्लांट्स का ये जो सिम्बायोटिक एसोसिएशन है ये म्यूचुअल कंसर्न है. ऑब्वियस है सिम्बायोसिस है ही, लेकिन प्रोटोकॉपरेशन में आप इसको काउंट नहीं करेंगे बिकॉज बोथ कैन नॉट सर्वाइव सेपरेटली. सो द इनकरेक्ट रेफरेंस इज थर्ड एंड द करेक्ट आंसर विल बी द थर्ड. नेक्स्ट प्लीज. ए फ्लावरिंग प्लांट ऑफर रिवार्ड्स टू पॉलिनेटर्स डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली सच एज द प्रोटेक्टिव एंड रिप्रोडक्टिव रिवार्ड्स. पॉसिबली इट विल बी. तो देखिए जो पॉलिनेटर्स हैं उनको रिवार्ड दिया जा रहा है. प्रोटेक्टिव रिवार्ड में हम कह सकते हैं सेफ एग लेइंग स्पेस होगा. इसके अलावा रिप्रोडक्टिव रिवार्ड आप कह सकते हैं जैसे ऑर्किड ऑफ्रिस और जो बी पॉलिनेटर है उनके बीच रिलेशनशिप होता है, और ये दोनों ही रिलेशनशिप या कुछ और रिलेशनशिप मॉथ एंड यक्का के बीच हम देख सकते हैं जो अमॉर्फोफेलस फ्लावर्स हैं. ये सारे रिलेशनशिप ऑब्लिगेटरी होते हैं. तो हम ये कह सकते हैं कि ऑर्डिनरी रिवार्ड्स के बाद अगर सपोर्टिंग रिवार्ड्स भी प्रोवाइड कर रहा है तो ये म्यूचुअल एसोसिएशन होने की पॉसिबिलिटी ज्यादा से ज्यादा है. नॉन ऑब्लिगेटरी हम बिल्कुल नहीं कह पाएंगे इसको. पैरासिटिज्म से कोई रेफरेंस इसका नहीं है. सो डेफिनेटली द करेक्ट आंसर विल बी द फर्स्ट. नेक्स्ट प्लीज. सो स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन इज कंसिडर द फॉलोइंग, और इसमें कुछ स्टेटमेंट्स हमें दे रखे हैं और हमें देखना है इसमें से विच ऑप्शन कंसर्न विद द फंजाई ड्यूरिंग माइकोराइजल एसोसिएशन. माइकोराइजल एसोसिएशन में फंजाई डेफिनेटली लीडिंग एक्टिविटी है. एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर इन मिनरल्स, ऑब्टेनिंग एन कंटेनिंग कंपाउंड्स ये एल्गी से ऑब्टेन करता है. प्रोवाइड लाइन ऑफ डिफेंस, डेफिनेटली इट प्रोवाइड द फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस. एंड टू फिक्सेशन ये नहीं करता है. एंडोमाइकोराइजल एक्टिविटी डेफिनेटली ये करेगा. एंड द प्रोडक्शन ऑफ एनर्जी यील्डिंग कार्बोहाइड्रेट्स ये एक्टिविटी इसकी नहीं होती है. सो द ए बी सी एंड ई विल बी द करेक्ट रेफरेंसेज. ए बी सी एंड ई फोर्थ विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. सम स्पीसीज प्रोड्यूस ए स्मॉल नंबर ऑफ लार्ज साइज ऑफ स्प्रिंग्स. स्मॉल नंबर लार्ज साइज ऑफ स्प्रिंग्स आप कह सकते हैं के स्पीसीज और के सेलेक्टेड स्पीसीज हम इनको कह सकते हैं. वाइल सम अदर्स प्रोड्यूस ए लार्ज नंबर और स्मॉल साइज ऑफ स्प्रिंग्स इनको आप कह सकते हैं ये आर स्पीसीज है. तो के और आर स्पीसीज हमें दे रखा है. इट इज ड्यू टू देयर हमें दे रखा इवोल्यूशनरी प्रोसेस टुवार्ड्स द मोस्ट एफिशिएंट रिप्रोडक्टिव स्ट्रेटेजी. डेफिनेटली ईच एंड एवरी ऑर्गन सर्वाइव इन नेचर विद इट्स मोस्ट एफिशिएंट रिप्रोडक्टिव स्ट्रेटेजी. सो फर्स्ट विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. ए बायोटिक कम्युनिटी कंसिस्ट विद डेफिनेटली ए बायोटिक कम्युनिटी इन्वॉल्व द प्रोड्यूसर्स डीकम्पोजर्स सेकेंडरी प्रोड्यूसर्स दी सेकेंडरी प्रोड्यूसर्स ऑल्सो द कंज्यूमर्स. सो द करेक्ट आंसर विल बी द ऑल लिविंग कॉम्पोनेंट्स. देखिए बहुत इंटरेस्टिंग लिखा है एक्सेप्ट ए सेलुलर फॉर्म. हम ये कह सकते हैं वायरस विरॉइड्स प्रियॉन्स इन सबको छोड़कर बायोटिक कम्युनिटी को बनाने वाले ऑर्गेनिज्म होते हैं सारे लिविंग. सो द फोर्थ विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. इक्वेशन हमें दिया है डीएन अपॉन डी टी इज इक्वल्स टू आर एन के माइनस एन अपॉन के, या इसको लिख दिया गया के माइनस एन अपॉन के की जगह के अपॉन एन माइनस एन अपॉन के is the equation for the logistic growth of the model curve become asymptotic. इसका ये होना पॉसिबल तभी हो सकता है जब एनवायरमेंट की कैरिंग कैपेसिटी को अप्रोच कर लिया जाए. ए सिग्मॉइड कर्व विल बी द आउटकम एंड डेफिनेटली देयर इज एन एंड के बिकम इक्वल. सो द करेक्ट रेफरेंस विल बी द सेकंड. नेक्स्ट प्लीज. पैरासाइट्स एम्फेसाइजिंग ऑन द रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल वाइल एनाटॉमिकल एंड मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स आर ग्रेटली सिंप्लीफाइड. So the parasites always interact with the host and they simplify their characteristic features. जबकि reproductive potential पर वो maximize कर रहा है उसको या उस पर emphasize कर रहा है तो obvious है endoparasite का characterization ये होगा. The first will be the correct answer. Next please. Plants offer rewards in the form. Plants direct or indirect दो तरीके के rewards provide करते हैं. Direct reward is the pollen and nectar for the pollinators. Correct होगा. Juicy and nutritive fruits for human. Not concerned.
सेफ हैगलिंग स्पेस, डेफिनेटली ये इनडायरेक्ट रिवार्ड होता है, बट मेल बी पॉलिनेटर लिखा है, इनकरेक्ट रेफरेंस हो जाएगा. को इवोल्यूशन ऑफ फ्लावर एंड द कल्टीवर्स, फ्लावर्स का को इवोल्यूशन उनके पॉलिनेटर्स के साथ होता है, कल्टीवर्स का यहां कोई कंसर्न नहीं है. सो द करेक्ट आंसर विल बी द फर्स्ट. नेक्स्ट प्लीज. कैटल एग्रीट फीडिंग ऑन द ब्लड सकिंग पैरासाइट्स. तो कैटल एग्रीट जो है किसी एक ऑर्गेनिज्म को हम देख रहे हैं, वो ब्लड सकिंग पैरासाइट्स पे फीड कर रहा है ऑन ग्रेजिंग कैटल. सो देयर इज द इंटरेक्शन इन बिटवीन द कैटल एग्रीट एंड ग्रेजिंग कैटल. ग्रेजिंग कैटल को यहां से बेनिफिट ये हो रहा है, फ्रीडम फ्रॉम द ब्लड सकिंग पैरासाइट्स. सो ये भी बेनिफिशियरी होगा एंड कैटल एग्रीट गेटिंग फीड. और इस कंडीशन में आप ये देख सकते हैं कि दोनों को बेनिफिट है. बेनिफिशियरी रेफरेंस हम देखें, म्यूचुअलिज पे हम नहीं जा सकते बिकॉज म्यूचुअलिज ऑब्लिगेटरी होता है. कॉमन सेलिज को आप जीरो प्लस लिखते हैं, प्रोटो कोऑपरेशन डेफिनेटली प्लस प्लस होता है और नॉन ऑब्लिगेटरी होता है. सो इट विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. कॉम्पिटेटिव इंटरेक्शन इज कैरेक्टराइज्ड बाय, अगर दो ऑर्गेनिज्म किसी एक पर्टिकुलर हैबिटेट में सर्वाइव कर रही हैं और उनमें कॉम्पिटेटिव इंटरेक्शन होता है तो उसको करेक्टराइज आप कैसे कर सकते हैं. किसी एक ऑर्गेनिज्म का जो बायोटिक पोटेंशियल है डेफिनेटली दैट विल बी लॉर इन द प्रेजेंस ऑफ अनदर. द लॉरिंग ऑफ द फिटनेस ऑफ वन स्पीसीज ड्यू टू द प्रमोटिंग प्रेजेंस. प्रमोटिंग प्रेजेंस कभी भी कॉम्पिटिशन में अलाउ नहीं की जाती, इनकरेक्ट हो जाएगा. लॉरिंग फिटनेस ऑफ द वन स्पीसीज ड्यू टू द इनहिबिटरी प्रेजेंस, डेफिनेटली इट विल बी द करेक्ट रेफरेंस एंड सेकंड विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. Consider the following graphs and mark correct option about competitive interference. Competitive interference दिया है, while initial condition of graph of a population is as follows. So initial conditions हमारे पास हैं. देखिए एक तरफ population का size हमें दे रखा है n और उसको time t के साथ plot किया गया है. A and B growing simultaneously, दोनों का proper growth यहां दिखाई दे रहा है. अब अगर कॉम्पिटेटिव इंटरफेरेंस हमें पुट करना है तो हम ये देखना होगा. देखिए इसमें हम ये देख पा रहे हैं ए और बी दोनों सर्वाइव कर रहे हैं, लेकिन दोनों में से ए और बी के बीच थोड़ा कम गैप हमें दिखाई दे रहा है. सेकंड ग्राफ में अगर मैं देखूं तो ए जो है वो बहुत परफेक्टली यहां सर्वाइव कर रहा है और बी जो है वो एक तरीके से कॉम्पीट आउट किया जा रहा है या फिर आप कह सकते हैं डिक्लाइन में आ गया है. सी अगर आप देखेंगे थर्ड ग्राफ देखें तो उसमें ए और बी का पैरेलल रेफरेंस दिखाई दे रहा है. ये प्रे और प्रीडेटर का रिलेशनशिप हो सकता है, ये आंसर नहीं होगा. और अगर फोर्थ में आप देखें तो दोनों आप कह सकते हैं परफेक्टली ग्रो कर रही है, एक लीनियर कर्व हमें दिखाई दे रहा है. सो आई थिंक द सेकंड विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. वर्सल पीरल लॉजिस्टिक ग्रोथ फाइनली टर्मिनेट एज द सिंपटेट व्हेन कैरिंग कैपेसिटी ऑफ एनवायरमेंट इज लोअर. नो, कैरिंग कैपेसिटी अप्रोच द इनिशियल पॉपुलेशन डेंसिटी, ऐसा नहीं है. इनिशियल पॉपुलेशन डेंसिटी को अगर कैरिंग कैपेसिटी अप्रोच कर जाएगी तो पॉपुलेशन में ग्रोथ होने की पॉसिबिलिटी नहीं रहेगी. साइज ऑफ पॉपुलेशन अप्रोचेस द एनवायरमेंटल कैरिंग कैपेसिटी, ये रेफरेंस है एन इज इक्वल्स टू के और इसी टाइम ये एसिम्पटेट हो जाएगा. सो द करेक्ट रेफरेंस विल बी द थर्ड. नेक्स्ट प्लीज. गौसे कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन प्रिंसिपल स्टेट दैट टू क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज कॉम्पिटिंग फॉर सेम रिसोर्सेज कैन नॉट को एग्जिस्ट इनडेफिनेटली इफ रिसोर्सेज आर लिमिटेड. डेफिनेटली हम कह सकते हैं रिसोर्सेज अगर लिमिटेड हैं तो ही दो ऑर्गेनिज्म के बीच में कॉम्पिटिशन हुआ तो इवेंटली एक को वहां से एलिमिनेट होना पड़ेगा, एक्सक्लूजन में वो जाएगी. अबंडेंस ऑफ रिसोर्सेज अगर हैं तो कॉम्पिटेटिव इंटरफेरेंस वहां होगा, ये ठीक बात है. बट अकॉर्डिंग टू द गौसे कॉम्पिटेटिव एक्सक्लूजन प्रिंसिपल द फर्स्ट विल बी द करेक्ट रेफरेंस. स्पीसीज आर फ्रॉम सिमिलर टैक्सोनॉमिक क्लास, ये जरूरी नहीं है. रिसोर्सेज आर अनलिमिटेड एंड कॉम्पिटेटिव रिलीज टेक प्लेस, अगर कॉम्पिटेटिव रिलीज वहां करवा दिया गया रिसोर्सेज अनलिमिटेड हुए तो कॉम्पिटिशन की ही पॉसिबिलिटी नहीं है. गौसे के अकॉर्डिंग एक स्पीसीज को जो इन्फीरियर है सुपीरियर वन विल एलिमिनेट द इन्फीरियर वन बट इट शुड बी द लिमिटेड अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज. फर्स्ट विल बी द करेक्ट आंसर. द स्टेप्स ऑफ द डीकम्पोजिशन ऑफ ऑर्गेनिक मैटर आर सबसिक्वेंट, एक के बाद एक हम कह सकते हैं. फ्रेगमेंटेशन होता है, लीचिंग होता है, कैटाबॉलिज्म होता है, ह्यूमिनिफिकेशन होता है, मिनरलाइजेशन होता है, ये सब सिक्वेंट है. वाइल दे अकर साइमल्टेनियसली, तो वो साइमल्टेनियसली कहां हो सकते हैं. देखिए नेचर में जब भी सॉइल सरफेस पर डिकम्पोजिशन शुरू होगा तो आप ये कह सकते हैं वहां ये सारे प्रोसेस सारी एक्टिविटीज साइमल्टेनियसली देखी जा सकती हैं. अगर आप आइसोलेटेड मीडियम की बात करते हैं तो वहां ये सबसिक्वेंट ही आप देख सकते हैं, साइमल्टेनियस नहीं देख सकते. तो हमें नेचुरल हैबिटेट पे जाना चाहिए. द सेकंड विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. सेलेक्ट इररेलेवेंट ऑप्शन अबाउट पॉन्ड इकोसिस्टम. पॉन्ड इकोसिस्टम में रेलेवेंट रेफरेंस आपको देखना है. डीकम्पोजर्स आपको दिए हैं बैक्टीरिया, फंजाई एंड फ्लैजिलेट्स, डेफिनेटली करेक्ट है.
कंज्यूमर्स फ्री स्विमिंग एंड बॉटम ड्वेलिंग जू प्लैंकटॉन्स, ये भी सही है। प्रोड्यूसर्स फाइटोप्लैंकटॉन्स होते हैं, एल्गी भी होता है एंड सबमर्ज्ड प्लांट्स भी पॉन्ड में होते हैं। सेकेंडरी प्रोड्यूसर्स मतलब हमें दे रखा है एक तरीके से कंज्यूमर्स, इन कंज्यूमर्स की बात की गई है और देखिए सबसे पहले ही कंज्यूमर्स में लिखा है एल्गी, ये इनकरेक्ट रेफरेंस होगा। सो द फोर्थ विल बी द इररिलेवेंट ऑप्शन। नेक्स्ट प्लीज। कंसिडर द फॉलोइंग, सेलेक्ट करेक्ट मैच इन रेफरेंस ऑफ गिवन स्टेटमेंट्स ऑफ द इकोसिस्टम्स फंक्शनिंग। इकोसिस्टम की फंक्शनिंग के रेफरेंस में आपको करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढने हैं यहां, और यहां दिया है कन्वर्जन ऑफ इनऑर्गेनिक इनटू ऑर्गेनिक मैटर विद द हेल्प ऑफ रेडिएंट एनर्जी। डेफिनेटली आप ये कहेंगे ये फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी है। कंजप्शन ऑफ ऑर्गेनिक मैटर बाय हेटेरोट्रॉप्स, हेटेरोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म जो है वो कंजप्शन अगर करते हैं इट विल बी द साइक्लिंग ऑफ द मटीरियल और द ट्रांसफर ऑफ एनर्जी। देन डीकम्पोजिशन एंड मिनरलाइजेशन ऑफ द डेड ऑर्गेनिक मैटर टू रिलीज देम बैक फॉर द यूज ऑफ द ऑटोट्रॉप्स। तो देखिए यहाँ ट्रांसफर ऑफ एनर्जी, मैटर का ट्रांसफर भी हो रहा है और रिसाइक्लिंग भी हो रही है। तो मेरे पास ऑप्शन है फर्स्ट, अगर प्रोडक्टिविटी की मैं बात करूं तो ये प्रोडक्टिविटी एग्जैक्टली इनपुट होता है, तो फर्स्ट इनपुट पे हम जा सकते हैं। तो देखिए इनपुट यहां भी दिया है। बी आप कह सकते हैं कंजप्शन ऑफ ऑर्गेनिक मैटर बाय हेटरोट्रॉप्स, तो साइक्लिंग भी ये हो सकता है। डीकम्पोजिशन मिनरलाइजेशन ऑफ द डेड मैटर, ये डेफिनेटली साइक्लिंग हो सकता है, बट रिलीज देम बैक तो ओनली साइक्लिंग यहां लिख दिया गया, इसलिए इसमें हमें नहीं जाना चाहिए। उसके बाद इनपुट वाला रेफरेंस मुझे दिख रहा है थर्ड, इनपुट फ्लो ऑफ द एनर्जी आउटपुट एंड साइक्लिंग, डेफिनेटली द थर्ड विल बी द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट प्लीज। डीकम्पोजर्स सीक्रेट डाइजेस्टिव एंजाइम्स दैट ब्रेक डाउन द डेड एंड वेस्ट मटीरियल इनटू सिंपल इनऑर्गेनिक मटीरियल व्हिच आर सबसिक्वेंटली एब्जॉर्ब्ड बाय देम। तो ये देखिए कह रहा है कि जो डीकम्पोजर्स हैं ये डीकम्पोजिंग ऑर्गेनिज्म हैं, ये डिग्रेड करते हैं और ये डीकम्पोजर्स ही जो हैं वो सबसिक्वेंटली उसके बाद उनको एब्जॉर्ब कर लेते हैं। सो एक तरीके से आप ये कह सकते हैं ये उनके ऑस्मोट्रॉफिक नेचर को डेफिनेटली रिप्रेजेंट करता है, कीमोसिंथेटिक नेचर का इससे कोई रिलेशन नहीं है। फोटोट्रॉफिक ये फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी को रेफर कर रहा है, इसका भी कोई रिलेशन नहीं है, और पैरासाइट डेफिनेटली वो नहीं हो सकता। सो द ऑस्मोट्रॉफिक नेचर विल बी द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट प्लीज। गिवन कंपोजिशन ऑफ ट्रॉफिक लेवल्स मे एग्जिस्ट एज, तो ट्रॉफिक लेवल्स हमें दे रखे हैं, प्राइमरी प्रोड्यूसर पे ट्री और ग्रासेस दे रखे हैं, दोनों डिफरेंट डिफरेंट इकोसिस्टम्स को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, किसी एक इकोसिस्टम में भी दोनों प्रेजेंट हो सकते हैं, एक फूड चेन में भी हो सकते हैं, ग्रास ऑपर एंड काउ, बर्ड्स एंड वुल्फ एंड लॉयन, तो किसी एक पर्टिकुलर बायोटिक कम्युनिटी को ही रिप्रेजेंट कर सकता है। मे एग्जिस्ट एज, दे मे एग्जिस्ट एज द फूड चेन ऑल्सो, लेकिन यहां फूड चेन के साथ लिखा है ऑनली, तो इसको हम इनकरेक्ट रेफरेंस लेंगे। ऑलवेज द लिविंग ऑर्गेनिज एग्जिस्ट इन द बायोटिक कम्युनिटी एंड सिंगल फूड चेन इज नॉट इन सर्वाइव इन द नेचर, सो द फूड वेब विल बी द आंसर। नेक्स्ट प्लीज। कंसिडर द फॉलोइंग पिक्चोरियल रिप्रेजेंटेशन, हमें दे रखा है द अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी सन, और यहां से रेडिएशन एनर्जी जो है वो जा रही है, और ये कह रहा है फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल जो प्लांट्स हैं इन प्लांट्स की प्रोडक्टिविटी से उसके बाद में ये ट्रांसफर हो रहा है, और सब जगह हीट लॉस यहां दिखाया गया है। हमें पूछा गया है द हीट लॉस इन बिटवीन डिफरेंट ट्रॉफिक लेवल्स एंड साइक्लिंग ऑफ द मटीरियल इज हाईली सिग्निफिकेंट। ये हीट लॉस जो है वो हाईली सिग्निफिकेंट है, साइक्लिंग एंड हीट लॉस इज द हाईली सिग्निफिकेंट। तो इस हीट लॉस का क्या यहाँ सिग्निफिकेंस हो सकता है, इसको हमें पॉइंट आउट करना है। ईच ट्रॉफिक लेवल रिक्वायर ए कॉन्स्टेंट सप्लाई ऑफ एनर्जी, डेफिनेटली कॉन्स्टेंट सप्लाई ऑफ एनर्जी जो है उसके लिए साइक्लिंग तो इंपॉर्टेंट हो सकता है, लेकिन हीट लॉस का रेफरेंस यहां समझ नहीं आ रहा है। इट प्रिवेंट द यूनिवर्सल टेंडेंसी ऑफ इंक्रीजिंग डिसऑर्डरलीनेस, डेफिनेटली ये जो हीट लॉस है ये डिसऑर्डरलीनेस को ही प्रिवेंट करता है। अगर सेम अमाउंट ऑफ एनर्जी एंट्रोपी जो है उनके लेवल अगर सेम हो जाते या एनर्जी ट्रांसफर आप ये कहते हैं सेम होता, इन ट्रॉफिक लेवल के एनर्जी स्टेटस में अगर डिफरेंस नहीं होता तो एक डिसऑर्डरलीनेस की जो नेचुरल टेंडेंसी है वो लीड कर जाती। सो द सेकंड विल बी द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट प्लीज। डीकम्पोजिशन इज नॉट कह रहा है, डीकम्पोजिशन इज नॉट ऑक्सीजन रिक्वायरिंग प्रोसेस, ऐसा नहीं है। ऑक्सीजन रिक्वायरिंग प्रोसेस होता है, मेनली कैटाबॉलिज्म ऑफ द ऑर्गेनिक मैटर, डेफिनेटली कैटाबॉलिज्म होता है। प्रोडक्टिविटी ऑफ एन इकोसिस्टम, डेफिनेटली डीकम्पोजिशन इज नॉट द प्रोडक्टिविटी ऑफ एन इकोसिस्टम, थर्ड विल बी द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट प्लीज। ट्रॉफिक लेवल रेफर्स, ट्रॉफिक लेवल आपको दे रखा है, देखिए किसी भी एक पर्टिकुलर इकोसिस्टम में या किसी फूड चेन को अगर मैं ड्रॉ करूं तो आप ये कह सकते हैं
हमारे पास प्राइमरी प्रोड्यूसर, प्राइमरी कंज्यूमर, सेकेंडरी कंज्यूमर एंड टॉप कंज्यूमर होते हैं। तो ये ट्रॉफिक लेवल्स जो है वो क्या रेफर कर रहे हैं, ये पूछ रहा है। पोजीशन ऑफ एन ऑर्गेनिज्म इन द फूड चेन, डेफिनेटली पोजीशन किसी एक ऑर्गेनिज्म की फूड चेन में ये बता सकता है। फीडिंग बिहेवियर ऑफ एन ऑर्गेनिज्म, डेफिनेटली प्राइमरी प्रोड्यूसर विल फीड द प्राइमरी, प्राइमरी प्रोड्यूसर विल बी द फूड मटीरियल फॉर प्राइमरी कंज्यूमर और सक्सेसिवली ये खा लिए जाएंगे, तो ये भी होगा। साइज ऑफ एन ऑर्गेनिज्म इन द फूड चेन, साइज का देखिए कोई परफेक्ट और रेलिवेंट रेफरेंस हम नहीं कह सकते, सो द करेक्ट आंसर विल बी द फोर्थ। नेक्स्ट प्लीज। द कॉन्सेप्ट ऑफ फूड चेन एस्टैब्लिश बाय कंसिडरिंग एफिशिएंसी ऑफ एनर्जी ट्रांसफर बिटवीन ट्रॉफिक लेवल्स। फूड चेन जो एस्टैब्लिश होती है वो डेफिनेटली एनर्जी ट्रांसफर के बेसिस पे ही है। फोटोसिंथेटिक एफिशिएंसी ऑफ प्रोड्यूसर्स, अगर इसको आप लेते हैं तो सिर्फ आप एक ही ट्रॉफिक लेवल की बात कर रहे हैं जो फर्स्ट हुआ, फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल। और फीडिंग एफिशिएंसी ऑफ द हर्बीवोर्स, अगर ये आप बात करें तो आप सिर्फ सेकंड ट्रॉफिक लेवल को चूज कर रहे हैं। रेट ऑफ द डीकम्पोजिशन ऑफ एन इकोसिस्टम, ये अगर आप बात करें तो हर एक ट्रॉफिक लेवल पे होने वाली एक्टिविटी को देख रहे हैं। तो ये जो फूड चेन है ये एस्टैब्लिश होती है एफिशिएंसी ऑफ द एनर्जी ट्रांसफर बिटवीन द ट्रॉफिक लेवल्स। नेक्स्ट प्लीज। विच वन मे रिफ्लेक्ट एज द करेक्टरिस्टिक ऑफ पर्टिकुलर इकोसिस्टम, तो देखिए किसी पर्टिकुलर इकोसिस्टम का करेक्टरिस्टिक फीचर क्या हो सकता है, तो द इकोसिस्टम इज द फंक्शनल एग्जिस्टेंस ऑफ द नेचर, दैट इज द फंक्शनल यूनिट ऑफ द नेचर। और अगर इसमें आप देखें तो इसमें देखो हमें ऑप्शंस दे रखे हैं, सॉइल कंपोजिशन, ट्रोपोग्राफिकल स्ट्रक्चर एंड रेनफॉल पैटर्न, ये तीनों जो है वो एबायोटिक रेफरेंसेज हैं। लेंथ ऑफ फूड चेन अगर दिया है तो फूड चेन एस्टैब्लिश होने का मतलब आप ये कह पाएंगे कि वहां डेफिनेटली ऑर्गेनिज्म के बीच की कनेक्टिविटी है। दे सर्वाइव एंड ऑल्सो डिपेंड्स ऑन द एबायोटिक फैक्टर्स, सो इट रिप्रेजेंट द फंक्शनल एग्जिस्टेंस एंड इट विल बी द करेक्टरिस्टिक ऑफ द पर्टिकुलर इकोसिस्टम। फर्स्ट विल बी द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट प्लीज। द लेंथ ऑफ ए फूड चेन लिमिटेड बाय, किसी एक फूड चेन की लेंथ को कैसे लिमिटाइज किया जा सकता है, एफिशिएंसी ऑफ द एनर्जी ट्रांसफर डेफिनेटली ये होगा। प्रोडक्टिविटी ओनली, प्रोडक्टिविटी से नहीं कर सकते आप, प्रोडक्टिविटी बढ़ाकर आप फूड चेन की लेंथ को बढ़ा सकते हैं। बायोटिक इंटरेक्शन अदर देन द फीडिंग रिलेशनशिप, बायोटिक इंटरेक्शन डेफिनेटली ऐसा कर सकते हैं, लेकिन ये कह रहा है अदर देन द फीडिंग रिलेशनशिप जो सबसे इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है उसको एक्सक्लूड कर दिया गया है। एनवायरमेंटल फैक्टर्स ओनली ये नहीं पॉसिबल है, इसलिए आप कह सकते हैं द एफिशिएंसी ऑफ द एनर्जी ट्रांसफर विल बी द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट प्लीज। द डिस्टिंक्शन बिटवीन ग्रेजिंग फूड चेन, आपको यहां जीएफसी और डेट्रेटस फूड चेन डीएफसी, इन दोनों के बीच डिस्टिंक्ट आस्पेक्ट पूछ रहा है। सोर्स ऑफ द एनर्जी फॉर इनिशियल ऑर्गेनिज्म, डेफिनेटली यही आंसर होगा, बिकॉज जीएफसी में आप कह सकते हैं सोलर रेडिएशन या सनलाइट सोर्स ऑफ एनर्जी होता है, और डीएफसी की अगर हम बात करें तो ऑर्गेनिक मैटर, जो डेड ऑर्गेनिक मैटर है, इट विल बी द सोर्स ऑफ एनर्जी बाय द प्रोसेस ऑफ डिकम्पोजिशन, देयर विल बी द साइक्लिंग ऑफ न्यूट्रिएंट्स। नेक्स्ट प्लीज। कंसीडर द फॉलोइंग फूड चेन, एक फूड चेन हमें दिया है जिसमें सबसे पहले डेट्रिटस दे रखा है, इसके बाद में डेट्रीवॉर्स और डिकम्पोजर्स दे रखे हैं, और ये मिनरलाइजेशन को लीड करवाते हैं और इनको भी इनके प्रीडेटर्स खा जाते हैं। तो मैं जहां तक देख रहा हूं डिकम्पोजर्स को प्रीडेटर्स खा रहे हैं, ये डीएफसी को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब कह रहा है विच वन इज नॉट करेक्ट, फर्स्ट लिखा दिस फूड चेन प्रेजेंट इन ऑल इकोसिस्टम, डेफिनेटली इट विल प्रेजेंट इन ऑल इकोसिस्टम, विदाउट डिकम्पोजिशन नो वन नो इकोसिस्टम कैन एग्जिस्ट। फिर कह रहा है इट बिगिन्स विद द डेड ऑर्गेनिक मैटर, डेफिनेटली डेड ऑर्गेनिक मैटर के साथ ये एग्जिस्ट करेगी और आप कह सकते हैं ये शुरू हो रही है। फिर कहा है सोर्स ऑफ एनर्जी सोलर रेडिएशन, इसमें सोर्स ऑफ एनर्जी सोलर रेडिएशन नहीं होता, अभी लास्ट ही क्वेश्चन में हम डिस्कस कर रहे थे डेड ऑर्गेनिक मैटर इसमें सोर्स ऑफ एनर्जी होगा, सो इट विल बी द इनकरेक्ट रेफरेंस, और हमसे यही पूछा गया है, सो द थर्ड विल बी द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट प्लीज। ईच बार इन एन इकोलॉजिकल पिरामिड इंडिकेट्स, बार एक लेवल की बात ये कर रहा है, कोई एक इकोलॉजिकल पिरामिड हम ये ले लेते हैं ट्रॉफिक लेवल्स के स्ट्रक्चर के साथ, और ये कह रहा है ईच बार इन इकोलॉजिकल पिरामिड रिप्रेजेंट द अमाउंट ऑफ एनर्जी यूटिलाइज्ड, अमाउंट ऑफ एनर्जी यूटिलाइज्ड एट ईच ट्रॉफिक लेवल। तो देखिए हम ये जानते हैं कि फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी होती है तो सबसे पहले जीपीपी, यहाँ ग्रॉस प्रोडक्टिविटी बनता है, जीपीपी से आर हम माइनस कर सकते हैं बिकॉज आर विल बी द मेटाबॉलिक यूज ऑफ दिस ट्रॉफिक लेवल फर्स्ट, then the stored amount of energy or the biomass is NPP at first trophic level and it is also the transferable biomass. NPP में से फिर आप R minus कर देंगे तो आप ये देखेंगे कि अगले trophic level के लिए जो transfer के लिए बची है उसको आप NCP या net community productivity कहते हैं। Exactly each trophic level require a definite input of energy to maintain itself, और इसको आप respiratory use के form में कह सकते हैं। तो यहां कह रहा है energy utilized, definitely it will be the respiratory or मेटाबॉलिक यूज। नेक्स्ट प्लीज। द बेसिक यूनिट ऑफ स्टडी इन इकोलॉजी ऑर्गेनिज्म, आप कहेंगे इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म विल बी द बेसिक यूनिट। नेक्स्ट प्लीज।
सेलेक्ट द रॉन्ग मैच. एंडोथर्म्स आपको दे रखे हैं, वार्म ब्लडेड होते हैं डेफिनेटली, एंड होम्योथर्म भी होंगे. एक्टोथर्म कोल्ड ब्लडेड एंड पॉकियोथर्म्स डेफिनेटली होंगे. स्टेनोहेलाइन टॉलरेट वाइड रेंज दे रखा है, इनकरेक्ट रेफरेंस हो गया, नैरो रेंज ही ये टॉलरेट कर पाते हैं. फिर दे रखा है यूरी हेलाइन टॉलरेट ए वाइड रेंज ऑफ सेलिनिटी. सो द रॉन्ग मैच इज द थर्ड. नेक्स्ट प्लीज. ग्लोबल वार्मिंग इज द इंक्रीज अर्थ एवरेज सरफेस टेम्परेचर ड्यू टू द इफेक्ट ऑफ ग्रीन हाउस गैसेज, इट्स इंपैक्ट इंक्लूड. अगर ग्रीन हाउस गैसेज जो है वो ग्लोबल वार्मिंग को लीड करवाती है तो उसका क्या इंपैक्ट आ सकता है? डेफिनेटली देयर विल बी द राइज इन सी लेवल एंड द चेंज इन स्पीसीज डिस्ट्रीब्यूशन, मेल्टिंग ऑफ आइस कैप्स भी वहां होगा. फ्यूचर पुशिंग ऑफ द ट्रॉपिक्स इनटू टेम्परेट एंड टेम्परेट टुवर्ड्स द पोल्स, डेफिनेटली ये भी होगा. एंड मोर देन वन ऑप्शन आर करेक्ट, सो द फोर्थ विल बी द करेक्ट रेफरेंसेस. नेक्स्ट प्लीज. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन एनाटॉमिकल एडेप्टेशन ऑफ द हाइड्रोफाइट्स, जो एक्वेटिक प्लांट्स उनके लिए कहा गया है. प्रेजेंस ऑफ एरेनकाइमा इन अबंडेंस, देखिए एरेनकाइमा जो है वो उनको बायंसी प्रोवाइड करता है, डेफिनेटली होगा. थिक क्यूटिकल ऑन एपिडर्मिस, आप ये कह सकते हैं एपिडर्मिस की प्रेजेंस उनके क्यूटिकल पर होगी. पावरली डेवलप्ड जाइलम, और फिर कह रहा है स्टोमेटा आर एबसेंट एंड नॉन फंक्शनल इन द सबमर्ज हाइड्रोफाइट्स. तो ये हाइड्रोफाइट्स के लिए एडेप्टेशन है, ये भी एडेप्टेशन है. थिक क्यूटिकल ऑन द एपिडर्मल सरफेस, ये आप कह सकते हैं टेरेस्ट्रियल हैबिटेट के प्लांट के लिए ही हो सकता है. तो सेकंड विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. इन 2006 फॉर ईच 28 मिलियन प्रेजेंट पीपल प्रेजेंट इन ए कंट्री 0.0208 वर बॉर्न एंड 0.0208 डाइड. तो देखिए यहां हमें आर का वैल्यू पता लग गया है, बी माइनस डी. आर इज इक्वल्स टू बी माइनस डी, और उसके लिए मैं जा सकता हूं 0.020. और इस रेफरेंस के अकॉर्डिंग में जाऊं तो हमें पूछा गया है कि पहले जो पॉपुलेशन थे उसमें 28 मिलियंस थे पीपल. तो देखिए 28 मिलियंस के रेफरेंस में अगर मैं इसको देखूं, आपके पास फॉर्मूला होता है dn अपॉन dt इज इक्वल्स टू rn. अब r का जो वैल्यू है वो आपके पास 0.020 है, और आपके पास जो n इनिशियल है वो दे रखा है 28. तो हम ये कह सकते हैं 5.6 ऑलमोस्ट ये इंक्रीज में आ गया है. अब जो 28 पहले से था और 5.6 इंक्रीज आ गया है, इट विल बी द 34 मिलियंस. फर्स्ट विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. विच ऑफ द फॉलोइंग वुड नेसेसरीली डिक्रीज द डेंसिटी ऑफ ए पॉपुलेशन इन गिवन हैबिटेट. तो देखिए नेटिलिटी को ज्यादा दिखा रखा है, कभी भी डिक्रीज नहीं हो सकता. इमिग्रेशन आने वाले जाने वालों से ज्यादा है, इमिग्रेंट से ज्यादा है, ये भी डेफिनेटली इंक्रीज करेगा. फिर कह रहा है मोर्टिलिटी, देखिए मोर्टिलिटी बढ़ा दी गई है, डेफिनेटली ये ही करेक्ट रेफरेंस होगा. एक में नेटिलिटी को बढ़ा रखा है, ये नहीं होगा. सो द थर्ड विल बी द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट प्लीज. ऑर्टिकोलॉजी इज द रिलेशन ऑफ द हेटरोजीनस पॉपुलेशन. देखिए हेटरोजीनस रेफरेंस दे दिया और पॉपुलेशन दे दिया, डिफरेंट टाइप ऑफ इंडिविजुअल्स यहां काउंट होंगे. रिलेशन ऑफ एन इंडिविजुअल टू इट्स एनवायरमेंट, डेफिनेटली ये करेक्ट रेफरेंस है. सो द करेक्ट आंसर इज 90. सो स्टूडेंट्स वी आर डिस्कसिंग द पेपर ऑफ इकोलॉजी, इट कंटेन 180 क्वेश्चंस. ए वन पोर्शन और द इनिशियल पोर्शन ऑफ 90 क्वेश्चंस आई हैव डिस्कस्ड, एंड फर्दर आई विल डिस्कस द क्वेश्चन नंबर 91 टू 180 इन नेक्स्ट वीडियो. थैंक्स.